यार ये इतनी बिजली गरज रही है, अल्लाह माफ़ करे। ये देखें भाई, शेरों का है जी। आज लाया नहीं जनाब। ये जोड़ा जी बहावलपुर ज़ू में खड़ा हुआ है और इस वक्त मैं बहावलपुर ज़ू में हूँ। देखें ये जी एक और साइड पे, एक और जगह पे शेरनी खड़ी हुई है और अपना जो गोश्त वगैरह है वो तलाश कर रही है। लगता है भूखी बहुत ज़्यादा है। और ये जी तीसरी शेरनी, आज बारिश है तो शायद सारे बाहर निकले हुए हैं। और इसको ये देखें ज़रा, अस्तग़फिरुल्लाह असल में ये रश भी लगा हुआ है।